नमस्कार दोस्तों, मैं अनस जामरे आपके पास फिर से एक नए रिजल्ट के साथ में आपके साथ आया हूँ। रॉकिंग रेनाटस। मैं टेडुआ गांव में हूँ और एक रेनाटस नोवा प्रोडक्ट का शानदार रिजल्ट आपके पास शेयर कर रहा हूँ। आप ध्यान से सुनिए और ध्यान से समझिए। नमस्ते जी। नमस्ते। आपका नाम बताइए। जीराबाई चौरागढ़ टेडुआ। जीराबाई चौरागढ़ टेडुआ से जी, डिस्ट्रिक्ट गोंदिया में आता है। और अम्मा जी, आपको क्या परेशानी थी? परेशानी सर, हमको ये गंगाबाई नहीं परेशानी क्या थी? परेशानी हाँ, ये हार्ट के साथ, हार्ट की प्रॉब्लम। हाँ। और आना फिर है तो दम खांसी खांसी की प्रॉब्लम। हाँ सर। और फिर उसके बाद में मुरियाद भी थी सर। हाँ, ये मुरियाद भी कम हुई सर। जी जी। तो नहीं, ये सब प्रॉब्लम थी आपको पहले हाँ से? सर। कितने सालों से? ये हो गई 1.5 साल हो गए। 1.5 साल से? हाँ, अच्छा। तो उसके बारे में हम रत्ना पार्की के पास गए। हाँ, वहाँ से भी दवाई करे हमने। हाँ। वहाँ से भी आराम नहीं हुई। जी। फिर हम पोल्ट्री डॉक्टर के पास, पार्टी के डॉक्टर के पास गए थे। हाँ, ओम डॉक्टर के पास। उसने हमको बोले का तुम पोल्ट्री डॉक्टर के पास जाओ, वहाँ से दवा करो। जी। तो वहाँ से भी दवा करे सर, तो उससे आराम तो हो गया सर। हाँ। फिर महीना 2 महीना फिर वो मतलब फिर जैसे कि वैसे? जैसा सर दवा खाना, हाँ। आराम हो जाना, फिर वैसी सर। ठीक है। फिर मैंने कही अब कैसे करेंगे भैया, मैंने कहा ऐसी कैसी परेशानी, गाँव की भी डॉक्टर भी कर गए। हाँ। मैंने कहा ऐसी कैसी परेशानी है, कैसे करेंगे? तो ये मेरे लड़का तुम्हारी इसके में जुड़े। तो उन्होंने फिर आप सर जी के माध्यम से हाँ आपने रेनाटस नोवा प्रोडक्ट लिए। हाँ सर। ये कब से खा रहे हो? ये हो गए सर 2.5 महीने। 2.5 महीना हाँ से? सर। तो इससे में मेरे को इससे क्या फायदा मिला आपको? इससे में सर ये दम खांसी और ये हार्ड, ये मुरियाद की कोम निकली थी सर, तो हाँ। उसके से भी मुरियाद के भी खून चालू था, वो भी कम हो गई सर। ये आँख में जोत मेरे कम थी, वो जोत भी आ गई सर। अरे क्या बात है। हाँ ना, ये हार्ड का सर, ये सबसे हार्ड ज्यादा भी श्वास फूल जाते हैं ना? ये खांसी दम लहाक ये भी अब हो रहा है, कम हो रहा है। हाँ। कितने महीने हो गए खा रहे ये हो? 2.5 महीने हो गए। 2.5 महीने खा रहे हैं अम्मा जी रेनाटस नोवा प्रोडक्ट। इनको चेस्ट में पेन था, हार्ट की प्रॉब्लम, हाँ। और बवासीर की भी प्रॉब्लम, और क्या परेशानी थी? ये दम खांसी की प्रॉब्लम, और आँखों में जोत भी आ गई सर। जोत भी आ गई। कम दिखता था क्या? हाँ सर, कम दिखे। कम दिखता था। और रेनाटस खाने से इनके आँखों में भी रोशनी आई है और बहुत अमेजिंग रिजल्ट आया है। मात्र 2.5 महीना हुआ है और अभी चालू है, रेनाटस नोवा चालू है। और तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। रॉकिंग रेनाटस।